अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये गाड़ी का कंट्रोलर है फ्यूल पंप का। ये इसकी फीस है। इसकी फीस में कितने वोल्ट आते हैं वो चेक करके बताएंगे। ये इसका ग्राउंड है। ये इसकी 12 वोल्ट है। ये 2 तार फ्यूल पंप की है। ये इसका 12 वोल्ट है। ये इसका 12 वोल्ट है। ये इसका 12 वोल्ट है। ये इसमें कुछ नहीं आ रहा। इसमें 0 आ रहा है। इसमें भी करंट नहीं आ रहा है, ना ही ग्राउंड ना ही 12 वोल्ट। ये में भी 12 वोल्ट नहीं आ रहा। इसमें भी नहीं आ रहा। इसकी ये ऊपर वाली वायर इसमें आ रहा है 12 वोल्ट। इसमें 2 वोल्ट आ रहा है। इसमें 2 वोल्ट आ रहा है। ये इसकी नीचे वाली वायर है। इसमें भी 2 वोल्ट आ रहा है। 2 वोल्ट आ रहा है इसमें भी। इसकी ये नीचे वाली है। ये वाली वायर चेक करते हैं। इसमें भी कुछ नहीं आ रहा है, ना ही ग्राउंड आ रहा ना ही 12 वोल्ट आ रहा। ये वाली वायर में भी कुछ नहीं आ रहा, ना ही 12 वोल्ट ना ही ग्राउंड। इसका मतलब इसका कंप्यूटर जो है ये ख़राब है। वीडियो अच्छी लगे चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें।